एक फौजी सरहद से लौट रहा था, थका हुआ और जख्मी। उसके शरीर पर पट्टियां थीं, पर मन में सेवा का जज्बा अभी जिंदा था। रास्ते में उसने देखा कुछ आवारा कुत्ते और गायें भूखे पड़े हैं। भीषण दर्द के बावजूद उसने अपने बैग से बिस्किट और रोटियां निकाली। वो खुद जमीन पर बैठ गया और जानवरों को प्यार से खाना खिलाने लगा। एक कुत्ता उसकी गोद में सिर रख देता है और गाय उसकी आंखों में देखती है, जैसे धन्यवाद कह रही हो। लोग रुककर देख रहे थे। एक घायल फौजी भी इंसानियत सिखा गया। यही है असली देशभक्ति, जो सिर्फ बंदूक से नहीं, दिल से भी लड़ी जाती है। लेकिन किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।